हेलो एंड वेलकम टू आवर चैनल 7 स्पाइसेस। आज हम बनाने वाले हैं सूखा मटन फ्राई। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 किलो। हमने यहाँ पर मटन लिया हुआ है, ये बोनलेस है और ये सारे पीसेस हमने अच्छी तरीके से धो लिए हैं और ये ऐसे टुकड़ों में कट करके इसे हमने थोड़ा सा कुचल लिया है। ये बता देते हैं आपको ये पीसेस कैसे आपके लिए रखे हमने 2-4 यहाँ पर। इसको कैसे कुचलना है हम आपको बताते हैं। तो ये हमने पीसेस लिए हैं, ये बोनलेस पीसेस है। इसे हम हल्का सा ऐसे कुचल लेते हैं, फ्लैट कट कर लेते हैं इसको पीसेस को और फिर कुचल लेते हैं। हल्के हाथों से कुचलना है, इसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है वरना ये सारे मटन के पीसेस कीमा हो जाएंगे। ये देखिए किस तरीके से हमने इसे कुचल लिया है हल्के हाथों से। इस तरीके से हम सारे पीसेस कुचल लेंगे। इसके बाद हम डाल देते हैं इसमें 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है ये। इसी के साथ डाल देते हैं 2 टेबलस्पून ये चिली फ्लेक्स है। चिली फ्लेक्स आप डिपेंड करता है कितना स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, उस हिसाब से आप डालिए। ये हमारे पास कश्मीरी रेड चिली पाउडर है, ये बिल्कुल भी तीखा नहीं है, बस ये सिर्फ हम कलर के लिए डाल रहे हैं। ये हम डाल देते हैं 1 टेबलस्पून इसमें डाल देते हैं 2 टीस्पून नमक डालेंगे। नमक भी आप अपने हिसाब से डालना। इसमें हम डाल देते हैं 5 से 6 टेबलस्पून ऑयल भी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर देते हैं। हम थोड़ा ज़्यादा लेते हैं क्योंकि ये ड्राई होने के बाद हम उसी ऑयल में ये मटन को अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। ये हमने 4 से 5 टमाटर लिए हैं, बड़े लार्ज साइज़ के लिए हैं और इसको हल्का रफली चॉप किया हुआ है। और ये है 5 से 6 टेबलस्पून गीला नारियल खोपरा है ये दोनों का हम दरदरा सा एक पेस्ट बना लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। ये हमारा टमाटर और नारियल का पेस्ट है जो हमने आपको बताया था, उसको हमने इसे दरदरा सा पीस लिया है। फाइन पेस्ट नहीं किया है हमने इसका, आप देख सकते हैं। ये भी हम इसमें डाल देते हैं पूरा। हमने ये 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर लिया है और उसको दरदरा सा क्रश किया है। पाउडर नहीं करना है हमें इसे, बस दरदरा सा पीस लेना है इस तरीके से। ये आप देख सकते हैं कैसे दरदरा मैंने इसे पीसा हुआ है। हल्के हाथों से इसे पीस लेना है और इसे भी हम डाल देते हैं इसमें और ये सब चीज़ों को कर लेते हैं अच्छी तरीके से मिक्स। हमने इसे मिक्स कर लिया। अब मैं इसे 1 घंटे के लिए रख देती हूँ मैरिनेट होने के लिए। 1 घंटा मैरिनेट होने के बाद हम आपको बताते हैं कि आगे क्या करना है। 1 घंटा हो चुका है मैरिनेशन के लिए, हमने रखा था हमारे मटन को मसाले सारे लगाकर। अब हम फ्लेम को ऑन कर देते हैं। चलिए इसे हमने फुल फ्लेम पर रख दिया है और इसे पकने देते हैं 10 मिनट के लिए, जब तक कि इसको एक बॉईल अच्छी तरीके से ना आ जाए। फिर इसे ढक के हम मीडियम फ्लेम पे पकने देते हैं आधे घंटे के लिए, या जब तक कि हमारा गोश्त अच्छी तरीके से गल ना जाए। तो ये देखिए 10 मिनट हो चुके थे, ये फुल फ्लेम पर किस तरीके से पक रहा है। आप देख सकते हैं मटन और टमाटर ने कैसे अपना पानी छोड़ा है इसमें। ये देखिए आपने देखा था कि हमने तो बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया था इसमें। अब हम फ्लेम को कर देते हैं मीडियम हीट पर और मीडियम हीट पर ढक के पकने देते हैं आधा घंटे तक, या तो फिर जब तक ये मटन गल ना जाए और इसका पानी खुश्क ना हो जाए। चलिए आधा घंटा हो चुका है, देखिए पानी किस तरीके से खुश्क हो चुका है और ये मटन भी हमारा अच्छी तरीके से गल चुका है। प्लीज़ आपको बता देते हैं ये कैसे गल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है गलकर। इसमें डाल देते हैं 1 नींबू का रस और ये है 1 टीस्पून चाट मसाला। सबको करते हैं अच्छी तरीके से मिक्स। ये अब हमारा भुना मटन फ्राई रेडी है। अब हम इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर हम इसे फ्राई कर लेते हैं, हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया है गर्म करने के लिए। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा तेल। ये देखिए हमने इसमें तेल डाल दिया था। अब ये तेल गर्म हो चुका है, इसमें डाल देते हैं ये जो पीसेस हमने मटन के इसमें मसाले के साथ, ये हम थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करेंगे, पूरा इकट्ठा एक साथ नहीं करेंगे। हमें जितना सर्व करना है अभी उतना ही पोर्शन हम अभी फ्राई करके ले लेते हैं इसके लिए। ये देखिए 1 मिनट के लिए ये फुल फ्लेम पर फ्राई हो रहा था। यहाँ पे हमारे मसाले का कलर भी चेंज हो रहा है। हम इसे पलट लेते हैं। तो देखिए कैसे गोल्डन कलर आ गया इससे। मटन के पीस को ऐसे गोल्डन कलर आना चाहिए। आप चाहे तो इसे बिना फ्राई करे भी खा सकते हैं। हम इसे निकाल लेते हैं अभी एक सर्विंग डिश में। तो ये देखिए आपका लाजवाब सूखा मटन फ्राई बनकर तैयार है। आप भी बनाइए इसे रोटी पराठों के साथ, दाल चावल के साथ, कैसे भी आप खाइए, ये बहुत ही टेस्टी होता है। आप भी बनाइए, खाइए और शेयर कीजिए हमारे साथ। आपको कैसी लगी हमारी डिश, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए ये रेसिपी को। और हमारे चैनल 7 स्पाइसेस को सब्सक्राइब करना ना भूलें।